अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ शेरू मरी और आज मैं आप सबको सिखाने वाला हूँ कि आप रिंगटोन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी एक ऐप्स के ज़रिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के बाद आप सर्च करेंगे ZEDDE। ये सर्च करने के बाद टॉप पर एक ऐप्स आ जाएगा। मेरे पास तो ऑलरेडी इंस्टॉल है, आप इंस्टॉल कर दें। इसे इंस्टॉल करने के बाद फिर आप इस एप्लीकेशन में जाएंगे। ये मेरे पास ओपन हो रहा है, तो यहाँ पे आप सर्च पे लिखेंगे। आप अपने मनपसंद का कोई गाना जो आपका फेवरेट है, वो आप रिंगटोन में लगाना चाहते हैं, वो आप सर्च बार पे लिखेंगे। मैं फिर भी तुमको चाहूँगा, मैंने तो ये गाना लिख दिया। ये आ गया आपके सामने एक रिंगटोन वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर नोटिफिकेशन गेम। तो मैं रिंगटोन पे क्लिक कर दूँगा। ये मैं आपको एक रिंगटोन चला के दिखाऊँगा। ये देखिए रिंगटोन चल रहा है। अभी आप इसको अपने रिंगटोन में लगाना चाहते हैं, तो आप इसको कैसे लगा सकते हैं, ये देख रहे हैं आप निशान, इस पर क्लिक करते हैं। बीच में एक निशान है सबसे वाइट वाला, इस पर क्लिक करने के बाद आपको सेट अलार्म साउंड, सेट नोटिफिकेशन, सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन, सेट रिंगटोन पे क्लिक करें, सबसे नीचे वाले। इस पर क्लिक करने के बाद रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगा। स्टैंडर्ड रिंगटोन अपडेटेड। अब ये मेरा रिंगटोन अपडेट हो गया। तो आप भी अपने मनपसंद रिंगटोन लगा सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।